हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, अपने घरों में होंगे और सेफ़ होंगे। तो आज बहुत टाइम के बाद मैं लेकर के आई हूँ स्नीजिंग चैलेंज। काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट मुझे आ रही थी और लेकिन बीच में मैंने सिर्फ अपने जो है मैंने डेली रूटीन्स आप लोगों के साथ शेयर किए हैं और ये आपको मिल जाएंगे क्लीनिंग वीडियोज़ की प्लेलिस्ट में, आप जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। ऑल्सो मैंने बर्थडे व्लॉग डाला था तो उसको भी आप लोगों ने बहुत बहुत ज़्यादा पसंद किया है, सो थैंक यू सो मच। उस पर व्यूज़ अबाउट 100 हैं या 100 से भी ज़्यादा हो जाएंगे जब तक कि वीडियो जाएगी, बट उसका जो ऑडियंस रिटेंशन है वो बहुत अच्छा आया है। अप्रॉक्स 5 to 6 मिनट है, तो थैंक यू सो मच फॉर दैट और इसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखिए। तो आज मैं करने वाली हूँ स्नीजिंग चैलेंज, बिल्कुल अनकट होगा ये भी बाकी स्नीजिंग चैलेंजेस की तरह। और आज मैं बिल्कुल डिफरेंट से स्नीजिंग चैलेंज करने वाली हूँ। धनिया पाउडर से जो मैंने किया था उसको भी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है और आज मैं करने वाली हूँ बे लीफ से, यानी कि तेज पत्ता से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। काफ़ी बड़े बड़े पत्ते थे, फिर भी मैंने 2 छोटे से चूज़ करके निकाले हैं। ये देखिए, ये है तेज पत्ता, यानी कि बे लीफ बोलते हैं इसको। तो इससे करूँगी मैं आज स्नीजिंग चैलेंज। पहले मैं एक से ट्राई करूँगी। मैंने थोड़े से शार्प पॉइंटेड लिए हैं ताकि इससे स्नीज़ आने में थोड़ी सहूलियत हो, मतलब प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले इस वाले छोटे वाले से ट्राई करते हैं। बहुत ज़्यादा गुलगुली होती है इसको नोज़ में डालते ही। बहुत ज़्यादा गुलगुली हो रही है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है और किसी भी सब्ज़ी में डाल लो ना, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है इससे। आंखों में आंसू आ गए हैं। इससे बहुत खुजली हो रही है, बहुत गुलगुली सी हो रही है मेरी नोज़ के अंदर। मुझे आने वाली है शायद स्नीज़। ओके, दूसरी तरफ से ट्राई करते हैं। It's about to come. मैं इसको थोड़ा सा फोल्ड कर लेती हूँ, ऐसे पॉइंट आउट कर लेती हूँ ताकि इजी हो थोड़ा सा, मतलब स्नीज़ आने में। तो मैंने इस तरीके से इसको देखिए पॉइंट आउट इस तरीके से कर लिया है। तो मैं बैक साइड से ट्राई करती हूँ। आते आते रह जाती है। ओके, सो फर्स्ट आ गई है, काफ़ी टाइम में आई है। फर्स्ट स्नीज़ मुझे बहुत देर में आई है और आई थिंक एक से ही काम हो जाएगा। ये दूसरा वाला मुझे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
इसको हाफ पार्ट में डिवाइड कर। अब देखते हैं। सॉरी, बहुत ज़्यादा आ रही है अब इससे, इसकी स्पेल बहुत तेज़ है क्योंकि ओके। अब तक मैंने जितने भी स्नीजिंग चैलेंज किए ना, उसमें सबसे ज़्यादा मुझे गरम मसाले से और वो जो सूखी वाली डंडी थी, लकड़ी थी, उससे आया है सबसे ज़्यादा कंटिन्यूसली जो मुझे आया है। धनिया पाउडर से भी अच्छा आया था, तेज़पत्ता से भी आ गया। इतना है कि मेरा चैलेंज जो है वो कंप्लीट तो हो ही गया। अगर नहीं आती तो फिर पोपट हो जाता। तो ओके, आई थिंक अब इससे ज़्यादा नहीं आएगी जहाँ तक मुझे लग रहा है। देखते हैं, पर फिर से और ट्राई करते हैं। ठीक है, इसी से करते हैं, वो दूसरे वाला ख़राब नहीं करते, वो यूज़ हो जाएगा खाने में, तो इसको यूज़ करते हैं। ओके, सो आई थिंक अब इससे ज़्यादा नहीं आने वाली है मुझे स्नीज़ तेज पत्ते से। तो ये था मेरा चैलेंज, स्नीजिंग चैलेंज विद बे लीफ यानी कि तेज पत्ता। तो थोड़ा सा डिफरेंट था। आई थिंक यूट्यूब पर अभी तक किसी ने नहीं किया है इससे स्नीजिंग चैलेंज। तो कैसा लगा आपको ज़रूर बताइए कमेंट करके। कमेंट्स प्लीज़ ज़रूर करा करिए, एक दो ही कमेंट आते हैं तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता। तो मोटिवेट करने के लिए कमेंट करना, लाइक करना बहुत ज़रूरी है। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं सबके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और जब आप बेल आइकन पर प्रेस करोगे तो आपको 3 ऑप्शन दिखाई देंगे, उनमें से सबसे ऊपर वाले पर आपको क्लिक करना है, यानी कि ऑल पर क्लिक करना है। ओके, तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे फिर से एक अच्छी सी वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तो आप तक के लिए घर पर रहिए, सेफ रहिए, टेक केयर, बाय बाय बाय।